गुड मॉर्निंग, यूके इलेक्ट्रिक में आपका स्वागत है। आज हम आपको गीज़र के बारे में इन्फॉर्मेशन देंगे। आप जब भी गीज़र को यूज़ करते हैं तो इसका पहले करंट चेक कर लीजिए कि करंट ना आ रहा हो उसके अंदर, क्योंकि आजकल क्या है कि दिल्ली में एक महिला की मृत्यु हो चुकी है इस गीज़र की वजह से, करंट लगने की वजह से। तो हफ्ते में आप एक दिन कभी भी हफ्ते में इसमें आप इसको टेस्टर चेक कर लीजिए। सर ऑन करना गीज़र ऑन है। हाँ देखो, अभी करंट नहीं आ रहा इसके अंदर, तो गीज़र अभी ओके है, इसका एलिमेंट ओके है। तो हमेशा भी हफ्ते 10 दिन में इसको हमेशा चेक कर लीजिए। और जब भी नहाते समय आप गीज़र को जब भी ऑन करोगे, नहाते समय गीज़र को आप गर्म करके इसको पीछे से बंद करके, सप्लाई को बंद करके जब आप अपना नहाना धोना करिए। इससे सेफ्टी रहेगी कि आपको कोई गीज़र में भाई जब कोई करंट आ भी आता है तो आपको करंट ना लगे। सेफ्टी पर्पज़ है, बच्चे भी होते हैं, लेडीज़ भी होते हैं, घर में अकेली होती हैं, तो ये सावधानी बरतिए। आप जब भी गीज़र को आप यूज़ करने से पहले इसको बाहर से ऑफ़ कर लीजिए और पानी गर्म अपना गर्म करने का ऑफ़ कर लीजिए। उसके बाद नहाओ आराम से, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगी। थैंक यू भाई।